Good morning once again. So that's how our bright, beautiful mornings begin, my dear children, on Vedanta Biotonic. Wishing you all a very, very, very happy, warm good morning. This is Dr. Vani, and on behalf of Vedanta, I welcome you all to today's super amazing class once again. Good morning. Can you all hear me and see me? Good morning, good morning, good morning. If you all can hear me and see me, you can all send me a thumbs up, or you can make a little heart there for me to realize that all is well. Good morning. Good morning. So I can see Burhan, Sanskriti, Steve, Fizza, Misbah, Dave, Pranati, Gaurav, Yash. Good morning. Divyanshi, Helen. Very good. So everything is fine. You all can hear me and see me. And for the first time ever. Okay, now tell me one thing. How many of you have seen some tricky, difficult to memorize questions on larvae from Animal Kingdom? Just make a thumbs up, or make a yo sign, or make a heart. How many of you have already seen jab aap previous year question aur aapko na koi jagah nahi mil rahi hai jahan par in sabko ek saath likh diya gaya hai for you? Have you seen them? A yo, a yes, a good morning, a heart, whatever you feel like. Ascaris ka larva, you know, Echinodermata ka larva. Larva bhi aap se poochha jata hai ki yaar larva jo hai aapka circular in shape hai, longitudinal in shape hai. Larva pe questions aate hain. Kitni larval stages hain? Final larva ka naam kya hai? Have you seen? Agar aap ek serious candidate hai, I am 110% sure you have seen. So in this, we innovate. Iske baad aapne dekha hai har ek saal, every year, one question will come on Nobel Prize winners. Yes or no? Again, one more heart. One question will come on Nobel Prize winners. Yes or no? Har saal, isko kis cheez mein Nobel Prize mila? Kai baar to question aa jata hai, kis book mein Nobel Prize mila? Right? Usne kya discovery ki? Inhone is Nobel Laureate ne kaun si book likhi? Yes. So, sure shot, 100% guarantee hai. That in questions, sure shot guarantee. और कहीं पर नहीं दिया हुआ. वी वर्क सो हार्ड. सो सारे लार्वे एनसीईआरटी और एक्स्ट्रा बुक से हमने इकट्ठे किए, सारे नोबेल प्राइज विनर्स पूरी एनसीईआरटी से इकट्ठे किए, एंड वी गॉट अ मेगा बोनांजा टेस्ट फॉर यू. डन. सो इसके लिए एक लाइक, एक शेयर और एक सब्सक्राइब. मेगा बोनांजा टेस्ट, यू कैन नॉट मिस दीज टेस्ट. NCRT marking will start. You will be surprised कि NCRT marking में I was doing my homework, तो जो NCRT marking है ना उसमें एक twist होने वाला है अभी, और वो twist आपको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला है. Done. Mentee होगा, दोनों time mentee होगा. Done. एक heart बना दो. चलो जल्दी जल्दी जल्दी. NCRT marking एक और version में आपके सामने आ रही है, और bigger better बनके. तो इसीलिए 3-4 दिन की break ली थी NCRT marking से. Cool. Yes everybody. चलिए तो आज की क्लास को शुरू किया जाए. तो आपको पहले मैं लार्वा कराऊंगी, और ये मैं आपको 10 o'clock कराऊंगी. माइंड मेमोरी मैप्स कहते हैं इनको, कि ये वो चीज है जिन पे 100% गारंटीड क्वेश्चन आएंगे. 100% ये आपके माइंड में एक मेमोरी मैप की तरह इम्प्रिंट हो जाना चाहिए. इट इज माइंड मेमोरी मैप फॉर मिशन MBBS. ये आप मिस नहीं कर सकते, बिकॉज ये गारंटीड क्वेश्चन है नोबेल. और डोंट वरी, जो मैंने आपका एक माइंड मेमोरी मैप लेना था मिस नोमर्स वाला, वो मैं मंडे को शिफ्ट कर दूंगी. डन. अगले मंडे हम वो वाला स्पेशल माइंड मेमोरी मैप करेंगे. चलिए आइए तो आगे बढ़े. ये हमारा बहुत ही अच्छा टेलीग्राम ग्रुप है. वी रेगुलरली डिस्कस. आज बहुत लोगों के मुझे मैसेज है, मैम आपने वो पोयम मोटिवेशन वाली आपकी आवाज में मिस हो रही है. तो आज शाम को आपके लिए कुछ बहुत अच्छा मोटिवेशन आ रहा है. देयर इज मोटिवेशन डेली सेशन अपडेट. आज से, फ्रॉम टुडे, वी आर स्टार्टिंग समथिंग एल्स ऑन टेलीग्राम. उसको मैं थोड़ी देर के लिए सीक्रेट रखना चाहती हूँ, बट वो नीड 2020 में आपको बहुत हेल्प करेगा. समथिंग सम क्विज आई एम स्टार्टिंग ऑन टेलीग्राम, बिकॉज वेदांतु में सारे टेलीग्राम ग्रुप से सबसे बड़ा टेलीग्राम ग्रुप वेदांतु बायोटॉनिक का है. तो इस फॉर्म पे एक क्विज आपके लिए शुरू होने वाला है टेलीग्राम में. मैं उसका एक स्पेशल नाम दे रही हूँ, वो आज से शुरू होगा. उसको हम थोड़ा सीक्रेट रखते हैं. Assignment के updates, interaction with teacher, everything happens. We produced ranks. These are all the students who I taught in 2019 के latest rank है. 2020 में तो आपकी photos आएंगी line से. ये मैंने batch लिया था 2019 का, और KVPY selections दी है वेदांतु को. Yes. So telegram group को join कीजिए. वेदांतु _ biotonic हमारा telegram group है. वेदांतु की app है, उसमें आइए, regular classes attend कीजिए, और channel को like, share, subscribe करना मत भूलिए. Start करें आज की class.
बैक टू बैक एक छोटी सी अनाउंसमेंट, क्योंकि मेरे पास इतनी इन्फॉर्मेशन आ रही है मैम, क्रैश कोर्स 27 से ऑन वेरी पब्लिक डिमांड वी हैव स्टार्टेड वन मोर क्रैश कोर्स. 27 से एक नया क्रैश कोर्स हम शुरू कर रहे हैं. 134 सेशंस होंगे दोबारा, पूरा हमारे पास मई का महीना है. रोज सेशंस होंगे फॉर यू. वी आर स्टार्टिंग इट बिकॉज आप लोगों की बहुत डिमांड आ रही है. तो 5999 ओनली में वीडी नीट मेरा कूपन कोड है, वानी ढींसा नीट इज माय कोड. वन लाइक प्लीज एवरीबडी vdnt.in/neetcrashcourse पे जाएंगे तो आपको ये अवेलेबल, इस पे जाना है. कोड लगाए बिना नहीं लेना है प्राइस. सो वीडी नीट एंड गेट इट. शुरू करते हैं आज का जूलॉजी मेगा टेस्ट मेंटी. सो दिस इज योर कोड. चलो एंड फुल स्क्रीन एंड स्टार्ट. सो menti.com पे जाइए. आई नो मेरा फिर से गला खराब हो गया, कैसे हुआ पता नहीं, कल परसों में शायद बहुत क्लासेस थी इसलिए हो गया, बट नेवर माइंड, हो जाएगा ठीक. 523905 हमारा कोड है. 523905 मैंने कर दिया है सबमिट. देखिए चलिए चलिए कनेक्ट कीजिए. आज मुझे कौन सा, यस एंड द बबल बी, माय नेम इज टिंगलिशियस, सो इफ यू डोंट कम टू माय क्लास आई कैन स्टिंग यू. यस चलिए. हाय नतालिया मुनीर, चलिए चलिए एवरीबडी. श्री मोहिते, आस्था, थैंक यू आस्था, मैं देख रही हूँ आप बड़े दिनों से क्लासेस में आ रहे हैं. आकांक्षा, निधि, निजाम, थैंक यू निजाम. सब लोग एक बार कोड डाल दीजिए नए बच्चों के लिए. सो यू हैव टू कम टू www.menti.com एंड द कोड इज 523905. चलिए जल्दी 523905. I can promise you we have not seen a test like this. ऐसा टेस्ट हमने नहीं देखा है, इस टाइप का टेस्ट जिसमें लार्वास पे क्वेश्चन स्पेसिफिकली पूछे गए हैं. एनिमल किंगडम पे तो आपने बहुत टेस्ट देखे होंगे, बट एनिमल किंगडम का एक स्पेसिफिक चीज होती है लार्वा, जिसपे हर साल टेस्ट आते हैं. राइट, साइंटिस्ट पे मैं आपको 2 या 3 सीरीज करवा चुकी हूँ. टुडे आई गॉट नोबेल प्राइज इन साइंटिस्ट फॉर यू. राइट एवरीबडी. रॉय, विराज, जीनत, यस, एनी डाउट, अगर कोई प्रॉब्लम आ रही है. मरियम ने ज्वाइन कर लिया है, शिखा सिंह ने ज्वाइन कर लिया, उमी ने ज्वाइन कर लिया, हर्षदा, तनहियत, सुकन्या, विराज, अपर्णा मलिक, कल्याणी कुमारी, मुनीर, निधि, द्विवेदी जी, आकांक्षा द्विवेदी, हाउ आर यू, अमर, स्नेहल, आतिका. आज से टेलीग्राम पे आपके लिए नीट 2020 का एक नया मिशन लॉन्च होने वाला है. चलो जल्दी, कम ऑन, लास्ट 1 मिनट टू ज्वाइन फास्ट. जागृति, दीपा, वैष्णवी, अभिजीत, जयंत, अनिल, मंजू, कम ऑन किड्स, यू हैव टू बी क्विक टू ज्वाइन फास्ट, यू हैव टू बी वेरी वेरी क्विक एंड ज्वाइन द क्लास. चारू, हाउ आर यू चारू, चलिए जल्दी. द कोड इज, कई बच्चे कोड पूछ रहे, 523905. सो ओपन वन मोर विंडो, एक और विंडो ओपन कीजिए. पुनीता दास, गोविंद चौधरी, प्रीता दास, पुनीता गुप्ता, रूपाली, गौरव, सक्सेस इन आवर हैंड्स. सो यू हैव टू ओपन वन मोर विंडोज, पे लिखना आपको menti.com एंड वहां पर जाकर यू हैव टू ऐड दिस कोड. थैंक यू राजेंद्र, स्नेहा, निधि, रौनक, महालिंगम, इट्स नाइस, विल बी बेटर, जन्वी, चलिए फास्ट. अच्छा रिवाइज करके, एंड यू नो व्हाट यू हैव टू डू, सबसे इंपॉर्टेंट जो हमारा चैनल का ट्रेडमार्क है वो आपको ये करना है. आई वॉन्ट यू टू डू दिस, कम ऑन, कैन यू गेट योर ओएमआर लाइक दिस प्लीज. 1, 2, 3, 4 जब तक बच्चे नहीं आ रहे, ऑल द किड्स आर स्टिल कमिंग, लेट कमर्स बहुत है, कैन यू गेट दिस प्लीज, बना लीजिए. +4 -1 करना है, क्लास के बाद मुझे भेजना है, हेडिंग डालिए यहां पर, दिस इज वॉट यू हैव टू डू, ऑल ऑफ यू कैन सी इट. Yes, and we are starting a new series for NEET 2020 on Telegram also. Right, Yashika? Harshada, Neeraj, Misbah, Tanuj. Because हमारे पास इतने बच्चे हैं Telegram पे, so we really want to involve you and start a new series on Telegram. एक और बहुत important चीज़ है, आज एक special lecture आने वाला है आपके लिए, how to
मेक नोट्स टाइप का, रिविजन स्ट्रैटेजी टाइप का एक बहुत इंपॉर्टेंट लेक्चर है जो शाम को मैं आपके लिए लेकर आने वाली हूँ. बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट. मेमोराइज कैसे करना है, नाउ दैट एग्जाम पास आ रहे हैं, यू आर स्ट्रेस, हाउ टू मेमोराइज दैट. चलिए सो स्टार्ट करते हैं. हमारे ग्रुप का नाम है वेदांतु अंडरस्कोर बायोटॉनिक. टेलीग्राम ग्रुप पे जाकर वेदांतु अंडरस्कोर बायोटॉनिक हमारे टेलीग्राम ग्रुप का नाम है. वहां पर नीट के लिए आज हम एक स्पेशल सीरीज ज्वाइन कर स्टार्ट कर रहे हैं. वो सीरीज आपके यूट्यूब कम्युनिटी पेज पे भी होगी और वो सीरीज आपके टेलीग्राम ग्रुप पर भी होगी. ठीक है, चलो स्टार्टिंग इन 5. यस मारिया, स्टार्टिंग इन 4, 3, 2, 1 एंड वी आर स्टार्टिंग. Amphiblastula, at least 5 times MCQ question. Amphiblastula. And wishing Ankita, my dear child, a very happy birthday. Ankita, wish you a very happy birthday. Amphiblastula is the larva of Cycon, Aurelia, Fasciola hepatica, Tania solium. Write it down. It is the larva of. Ma'am ne bola on this question, please. See, animal kingdom. Animal kingdom itna pada. Par itne simple sponges jo porifera hai, first question hota hai, first phylum. Usme gadbad kar di. Right, Amphiblastula is the larva of Cycon. It's not the larva of Aurelia. Facial hepatic आता तो बिल्कुल ही नहीं है. मेरा CDM वगैरह आएगा, मैं आपको करवाऊंगी snail का. और बिल्कुल भी Tania solium का नहीं है. It is the larva of Cycon. देखो बेटा, class 12th के level पे Amphiblastula कब बना, कहाँ बना, कैसे बना, nobody will ask you. Nobody. But they will definitely ask you about the name of the larva. Is that clear? SA node ke andar kya ho raha hai, nobody will ask you. SA node is a place. So you have to understand demarcate. But these simple memory type of questions will come. So Amphiblastula is a larva of Cycon. Isko alag se bhi likh lo, ek page bana lo aur us page ko NCERT ke animal kingdom pe staple kar dena. Larva ka ek page bana lo, us page ko NCERT pe staple kar dena. Just staple it on your NCERTs. और नोबेल प्राइज विनर्स फर्स्ट पेज ऑफ एनसीईआरटी पे स्टेपल कर देना. 10 o'clock वाले नोबेल प्राइज विनर्स. नेक्स्ट क्वेश्चन, एक पेज अलग से बना लो एंड जस्ट स्टेपल इट ऑन योर एनसीईआरटीज. कौन से लार्वा फाइलम पॉरीफेरा का नहीं है? हेक्साकांथ लार्वा, रैगॉम लार्वा, एम्फीब्लास्टुला लार्वा, पैरेन्काइमुला लार्वा, बताइए. डज नॉट बिलोंग, बताइए. हेक्साकांथ, पैरेन्काइमुला, एम्फीब्लास्टुला, रैगॉन, बताइए. पैरेन्काइमुला, एम्फीब्लास्टुला, रैगॉन, हेक्साकांथ. और मुझे बताइए किसका है. वेरी गुड. किसका है ये? वेरी गुड. किसका लार्वा है बताओ साथ के साथ? प्लैटीहेलमिंथिस, टीनिया. Tania, write this down. And in the second line, which you are going to staple on your NCERT, Porifera, Parenchymula, Amphiblastula, Ragon. And Hexacanth is your third line on that page. Hexacanth is the third line. Platyhelminthes will be written. And this page, which you will do, which will get stapled on your NCERT. Plus 4, minus 1. You make a chart of the larva so that it is easier for you to remember. +4, -1 on your screens. Tell me your scores. +8. Kitne bachcho ke +8 hue? I can see lot of you. Shagun, Sarthak, Rinki, Kitaru, Archana, Dinkar, Sujit, +8. Very good. Vishwakarma, very good. Chalo, next one. No negative marks. Question nahi aata, you will leave it, but you will not make a mistake. Wuscheritia bancrofti, filarial worms. Wush lymphodema, Wuscheritia bancrofti. Is it microfilariae? Filary worm, trochophore, or bipinaria? Bataye. Microfilariae, filary worm, trophophore, bipinaria. Tell me. Tell me the answer.
And guys, one like on the screen. Come on. One like on the screen, please. Microfilariae jo lymphatic duct mein block kar dete hain lymphatic duct ko. Microfilariae lymphedema cause karte hain, jinko mosquito aake suck karke leke jata hai. Yes or no? 1K watching. Microfilariae, write this down. Lymphedema filariasis is caused by microfilaria. Lymphatic vessels mein aata hai. The mosquito will come and take them away. Microfilariae, these microfilariae block the lymphatic ducts. When they block the lymphatic ducts, there is swelling in the lymphatic ducts, which is called as lymphedema or filariasis. Plus 12, I am so proud of my B-Biotonians. Proud of you. Nobel Prize winners भी मैं आपको ऐसे ही कराऊंगी sharp at 10 o'clock. Really proud of you. Very good. Microfilariae, don't forget them. Lymphedema, filariasis, Wuchereria, Bancrofti, Brugii, Mallei. Very important. Incorrectly mashed. Good question. Very good question. Glochidium is crab. Amnocete larva is lamprey. Bipinaria is Asteria, starfish. Trochophorus nevis. Very good question. Chalo. Very good question. On your screens. Incorrect. Come on. Incorrect. And then you tell your... See. Yes, everybody. Mollusca. Nereus, Bipinaria, Asterias is starfish. It is radial symmetry. Larva has bilateral symmetry. This is a very important question. This is absolutely correct. Multiple times MCQ question. Very, very good. Amnocete larva lamprey ka nahi hai. Matlab, galat nahi hai. Lamprey ka hi hota hai amnocete larva. Glochidium crab mein nahi hota. Glochidium kis mein hota hai? Bata dijiye. Glochidium mollusca ka hota hai. It's a mollusca question and direct they will come these questions. Right? It's a mall. And देखो जब आप एक साथ करते हो ना तो आपको याद रहेगा. एक larva इधर, दूसरा larva इधर. ऐसे पढ़ोगे, you will not remember. Now you will remember them. Very good. Incorrect is Glochidium. It's a larva of mollusks. Excellent performance, my dear B-Biotonians. Next question on your screens, please. Come on. Planula. Hexacanth, regular tornaria. Chalo, 45 seconds hai iske aapke paas. Planula, hexacanth, do to aapko aate hai. Tornaria and regular, like this shape. It will tell you the answer. Chalo. Chalo. Come on. Very good. Gopika, Divyansh, Sai, Prerna, Payal, Fiza, Soumya, Krupa, Vimal, Prateek, Hina, Sejal, Nilasha. Everybody has answered well. Anchal, Tushar, Rupali, proud of you. Very proud of you. See, majority of you have answered correctly. Good. तो इसका आंसर क्या है? जो यहाँ पर लिखा हुआ था आपका planula larva, वो आपका sea anemone का है. जो आपका लिखा हुआ था hexacanth larva, वो tinea solium का है. जो आपका regular larva लिखा हुआ था, वो mosquito का है. मैंने ऐसे बता भी दिया था. मच्छर जो पानी में होते ऐसे ऐसे करते हैं, regular larva. और जो आपका tornaria लिखा हुआ था, वो आपका balanoglossus का है. Right, regular larva. मच्छर के larva होते हैं पानी में ऐसे ऐसे करते हैं, regular larva. That is a shape. Wriggling is a movement like this. That is why it is called as regular larva. This is correct. Good. Are you understanding everything, guys? Yes, plus 20. Is it plus 20? Very good. Next question on your screens, please. Two larval stages in its life, batao. Two larval stage hai. Two. Two larval.
marble crab, Aurelia, Cyclon, sea urchin. And name them Hina, Kabin, Smith. चलिए नाम बताइए उसका, मैं उस बच्चे की बात मानूंगी जो मुझे नाम बताएगा. Come on, Jimin, Nidhi, Harshada, Roy, Rupinder, Urmi, Rajendra, नाम बताइए. Two larval stages. Very good. What are the stages? Two polyp medusas. Yes, metagenesis, two larval stages. Very good. Medusa and polyp ephyra. Very good, guys. This is very good performance. Which of the following organisms has two larval stages in its life? It is Aurelia. I will show you the leaderboard in the end of the class. Next class, we will have even better Nobel Prize winners like this. Very good, very good. Cornata ko belong nahi karta. Plan jaldi, cornata ko belong nahi karta. Pluteus, ascidian, amnocete. बताइए. टैडपोल, एमनोसीट, एसीडियन, प्लूटियस. मेरे आई लिटरली स्पेल्ड इट आउट एंड देन आई स्टॉप्ड स्पीकिंग इट. विच ऑफ द फॉलोइंग लार्वा डजंट बिलोंग टू फाइलम कॉर्डेटा? प्लूटियस, एसीडियन, टैडपोल, हर्डमेनिया, एमनोसीट, लार्वे, टैडपोल, फ्रॉग. प्लूटियस लैम्प्रे डजंट बिलोंग टू द फाइलम कॉर्डेटा. आई एम हैप्पी दैट इट इज एटलीस्ट द हाइएस्ट. But you can do better. Guys, these are the type of questions in exam mein aayenge where you will get confused. You can see this. But after you attend classes with us, your levels of confusion will go down. Ye jo Mission MBBS hai, isme NCERT ke jo sabse tricky cheeze hoti hai, sabse mushkil cheeze hoti hai, sabse forgetful, confusing, overlooked cheeze hoti hai. These are the ones which we are going to bring for you in Mission MBBS. That is our aim. Nice questions, no? Cyclosts, yes. करेक्ट मैच लार्वा विद इट्स एडल्ट. और देखो क्वेश्चन ऑन कर दिया इंसेक्टा. इंसेक्टा थोड़े दिन पहले मैंने आपको एक चार्ट कराया था. सुबह हमारा वीकली स्केड्यूल इज देयर ऑन आवर कम्युनिटी पेज. बच्चे नाइस क्वेश्चंस है ना. ओ हो रैनम, आई विल डू इट इन द नेक्स्ट क्लास बेटा. वाओ क्वेश्चंस महालिंगम, एपिक क्वेश्चंस. यस, मैंने आपको थोड़े दिन पहले एक चार्ट करवाया था करेक्टली मैच्ड. मैगॉट मक्खी के लार्वा को कहते हैं. कैसे आपने मैगॉट कर दिया? मैगॉट मक्खी के लार्वा को कहते हैं. रिगलर मॉस्किटो के लार्वा को कहते हैं. ग्रब हाउसफ्लाई के लार्वा को नहीं कहते. हाउसफ्लाई का लार्वा तो मैगॉट्स होते हैं. मैगॉट्स जो बायोजेनेसिस ए बायोजेनेसिस फ्रांसिस्को रेड्डी स्पैलेंजानी के एक्सपेरिमेंट्स में यूज किए थे. यस और नो? हो गया ना कंफ्यूजन, माइनस हुआ एक एक मार्क. Yes, it is grub beetle. Very good questions. बेटा इसे ये हजारों साइंटिस्ट है और उन साइंटिस्ट ने कौन सी बुक लिखी है, कौन सा ईयर है. कई बार उन साइंटिस्ट की बहुत इंपॉर्टेंट, इस साइंटिस्ट ने किस चीज पे एक्सपेरिमेंट किया कि नोबेल प्राइज मिला. वो चीज वो किसी फंगस पे एक्सपेरिमेंट किया, वो फंगस का नाम क्या है. साइंटिस्ट पता है, फाइनल प्रोडक्ट पता है कि नोबेल प्राइज क्यों मिला, फंगस का नाम भूल गए. यस और नो होता है. डू थिंक यार इस साइंटिस्ट ने किस जगह पर एक्सपेरिमेंट किया, कई बार क्वेश्चन में आ जाते हैं. विच वॉज द प्लेस? अरे साइंटिस्ट पता है नोबेल प्राइज क्यों मिला, बट देन यू लाइक ओ माय गॉड, ये साइंटिस्ट को नोबेल प्राइज लिखा मिला, उसने कौन सी बुक में अपना आर्टिकल पब्लिश किया, ओ माय गॉड. सो ऐसे क्वेश्चंस जो नोबेल प्राइज में आएंगे, टुडे वी आर गोइंग टू डू एट 10 o'clock. यस और नो? होता है ऐसा? डू वी गेट कंफ्यूज ऑफन? एंड कई बार भूल जाता है, कंफ्यूज हो जाता है. What is the name of the organism? Organism का common नाम याद होगा, organism का और botanical नाम या zoological नाम भूल जाएगा. And उससे ज्यादा क्या होगा, organism का नाम भी याद है, organism में कितने क्रोमोजोम पूछ लिया तो फिर गड़बड़. So ऐसे questions जो tricky questions है वो मैं आज आपके लिए लेकर आने वाली हूं at 10 o'clock. Don't forget these classes guys. चलिए next question. So ग्रह अब आपको कभी नहीं भूलेगा. Cyzopod is a larva of dash organism which belongs to phylum. Cyzo, Cyzo words se nikla hai.
आई नो तनियत, आई अग्री विद यू. बताइए, हर्मिट क्रैब जो शेल लेके घूमता है, लॉबस्टर क्रैब उनियो, उनियो. स्नेहाली थिंक बिफोर यू इंक, इज इट उनियो? आर्थ्रोपोडा पूछा है कि मॉलस का पूछा है, क्रैब है कि लॉबस्टर है कि हर्मिट क्रैब है जो शेल लेके घूमता है, हर्मिट केव की तरह एक शेल लेके घूमता है. सीजोपोड इज लॉबस्टर्स, इट इज अ लॉबस्टर, नॉट क्रैब्स, नॉट ओनियोस, नॉट हर्मिट क्रैब्स. ये स्ट्रेट जा रहा है सर, ट्विंग लाइक दैट, इट इज लॉबस्टर्स. कितने बच्चों को आज के क्वेश्चंस मजे आ रहे हैं, कम ऑन. यस, एंड नोबडी, नो वेयर ऑन द इंटरनेट, नो वेयर विल यू फाइंड कि ऐसे लार्वा पे एनिमल किंगडम के क्वेश्चंस आपको करवाए गए हैं. ओनली डन ऑन बी बायोटॉनिक. गाइस, आई होप यू आर ऑल लाइकिंग, शेयरिंग, सब्सक्राइबिंग टू आवर चैनल. आई होप ऑल ऑफ यू आर लाइकिंग, शेयरिंग, सब्सक्राइबिंग टू आवर चैनल. कहीं पे नोबेल प्राइज के विनर्स के ऐसे क्वेश्चंस नहीं करवाए गए, कहीं पे मिस नोमर्स के क्वेश्चंस नहीं करवाए गए. मिस नोमर्स हम मंडे करेंगे. नेपुलियस लार्वा पे एटलीस्ट 20 टाइम्स क्वेश्चंस आ चुके हैं. कम ऑन, रिफ्रेश एवरीबडी. अगर किसी को मेंटी में प्रॉब्लम आ रही है, आज वैसे कोई प्रॉब्लम हो नहीं रही है, चलिए रिफ्रेश कीजिए जल्दी से और आंसर कीजिए इस क्वेश्चन का. थैंक यू आस्था, ध्रुमी, अनुराग, सौम्या, आस्था, मिराली, हर्षदा. 20 टाइम्स इस पे क्वेश्चन आ चुका है, 20 टाइम्स. अब पिछले 30 इयर्स के प्रीवियस ईयर एमसीक्यूज चेक कीजिए. यस, और मैंने पहले हिंट दे दी थी, विच ऑफ द फॉलोइंग इज ऑल्सो अ सिंपलेस्ट एंड कॉमनेस्ट क्रस्टेशियन लार्वा. आप एम्स के, जिपमर के, सीएमसी के, नीट के, एएफएमसी के बुक्स निकाल के अगर देखेंगे, पीएमटीज, ये क्वेश्चन जो है ये एवरी सेकेंड ईयर रिपीट होता है. इस साल भी चांस है, डन, बहुत ज्यादा हाईली रिपीटेड है. कैन आई गेट वन लाइक? 1100 बच्चा देख रहे हैं, महाकंजूस बच्चे हैं वी बायोटॉनिक के, महाकंजूस. इंटेलिजेंट है, अच्छे हैं, रैंक लेकर आएंगे, बट कंजूस इतने हैं कि पूछो मत. सो वन लाइक, कम ऑन कंजूस बच्चों, वन लाइक ऑन द स्क्रीन प्लीज. नेक्स्ट क्वेश्चन, आई थिंक दिस वॉज अ 10th क्वेश्चन. यस, मिनिमम टाइम, मैक्सिमम क्वेश्चन आंसर्ड. ओ अनुष्का, थैंक यू. थोड़ा गला खराब है पर ठीक हो जाएगा. रचना, जन्वी, सुरभि, श्रद्धा, ओ माई गॉड, अनुष्का, प्रियांशु, प्रिंक एंड वैष्णवी डॉक्टर. यस, यू आर ऑल माई फ्यूचर डॉक्टर्स. आप सब अपने देश का नाम खूब रोशन करोगे, बहुत अच्छे से पढ़ोगे. सो कितने मिनिमम टाइम में मैंने मैक्सिमम चीजें कराई. एनसीआरटी मार्किंग इन अ ब्रांड न्यू अवतार इज गोइंग टू बी लॉन्च्ड विद यू इन नेक्स्ट 1 or 2 days. यू विल बी सरप्राइज्ड एट हाउ इट इज लॉन्च्ड. आज शाम को एक बहुत इंपॉर्टेंट लेक्चर मैं लेने वाली हूँ ऑन रिविजन, ऑन मेमरी. बेसिकली मेमोराइज कैसे करें, व्हाट आर द मेमोरी हैक्स दैट यू कैन यूज इन एटलीस्ट 1-1.5 months. प्लीज डोंट फॉरगेट टू सी दैट. राइट, रचना इज अ टॉपर. व्हाट टाइम यू हैव टू मीट मी नाउ? शार्प एट 10 o'clock. देखते हैं कितने नोबेल लॉरियट्स आपको आते हैं और कितने नहीं आते हैं. शार्प एट 10. 10, 10, 10, 10, 10. बाय.